वो जो थे, जो मेरे साथ थे, वो मुझे हमेशा कहते थे कि तुम्हें खोने से मुझे काफ़ी डर लगता है कि कभी खो दूंगी तो मेरा क्या होगा। तो मैं उन्हें कहता था कि इस डर में एक अलग मज़ा है, इस डर में एक अलग मज़ा है, उस मज़े की एक खास वजह है। जिसे खोने से डरते हैं हम, उस डर के डर से उसे कितना याद करते हैं हम। हर वक्त जहन में एक ही शख्स होता है, उसे खोने का एक डर होता है, पर उसी बहाने कितना याद करते हैं। हर बुरे ख्याल से हर वक्त लड़ते हैं। वो शख्स हो तुम, वो ख्याल तुम हो, वो डर, वो खुशी, वो आस तुम हो, वो बात, वो रात, वो जुनून तुम हो, मेरी खामोशी सुनने वाली आवाज तुम हो। तो मैं उसे हर बात पे कहता रहता था कि थैंक यू फॉर बीइंग इन माई लाइफ, थैंक यू फॉर मेकिंग मी सो हैप्पी। और वो हमेशा मुझे कहती रहती थी कि आखिर मैंने तुम्हारे लिए किया ही क्या है जो तुम मुझे इतना थैंक यू बोलते रहते हो। तो तब मैंने उसे कहा था कि हर छोटी बात का ख्याल रख रहे हो और कह रहे हो कुछ नहीं किया। हर रोज हर शाम मेरे ख्यालों का ख्याल रख रहे हो और कह रहे हो कुछ नहीं किया। वो प्यार रहे, हाथ चूम रहे हो और कह रहे हो कुछ नहीं किया। वो जो हर दिन मेरे लिए कुछ ना कुछ लिख रहे हो और कह रहे हो कुछ नहीं किया। तुमने खुश रहने का एक बहाना दिया, तुमने एक खूबसूरत सा जमाना दिया, तुमने एक शायर को शायराना दिया, तुमने एक अकेले को पैमाना दिया, और फिर भी कहते हो कि कुछ नहीं किया। तो क्या होता है कि मैं ना उससे रोज रात को वीडियो कॉल पे बात किया करता था। तो कभी कभी ऐसा होता था कि वीडियो कॉल पे बात करते करते ही एक जना सो जाता था। एक बार ऐसे हुआ, हम वीडियो कॉल पे बात कर रहे थे तो वो सो गए। तो मैं 5-10 मिनट पहले मैं उन्हें सोते हुए देखता रहा कि वो इतने खूबसूरत लग रहे हैं। तो मैंने तब लिखा था कि आज तुमसे नहीं तुम्हारी तस्वीर से बातें कर रहे थे। काफी गहरी हो गई थी बातें जब तुम नींद की सांसें भर रहे थे। सुन रहे थे हम कुछ अनकहे किस्से, जान रहे थे उन्हें प्यार करते हैं जिससे। वो कहानी नहीं ना, वो एक किस्सा था, वो एक गाना, एक गजल का हिस्सा था। तुम्हारी खूबसूरती की एक झलक देख रहे थे, तुम्हारी तस्वीर पर हम अपनी आंखें सेक रहे थे। मैंने वो मुस्कुराहटें देखी जो हकीकत से ज्यादा सच्ची थी। मैंने वो मासूमियत देखी जब तुम एक छोटी सी बच्ची थी। मैंने वो कहानियां सुनी जो तुम चेहरे में छुपाए बैठे हो। मैंने वो खामोशियां सुनी जो हर सन्नाटे में तुम कहते हो। तुम्हारी एक एक बात को आज दिमाग में घुमा रहा हूं, तुम्हारे हर एक लफ्ज को फिर से दिल को सुना रहा हूं। सच में आज तुम्हें तुमसे ज्यादा चाहने लगा हूं, तुम्हारे प्यार को तुमसे ज्यादा तुम्हारे साथ निभाने लगा हूं। पर कहते हैं ना कि एवरी गुड थिंग हैज टू एंड, एंड हेंस इट एंडेड। और एंड भी कब हुआ? 31 दिसंबर 2022, न्यू ईयर ईव। तो तब मैंने लिखा था कि ये नया साल आ रहा है, भाई सबको बहुत बधाई हो। झूम तो हम ऐसे रहे हैं जैसे की कोई कमाई हो। महीनों भर एक ख्वाब देखा कि नया साल इकट्ठे मनाएंगे। ये जो नए साल की कमाई है उसे इकट्ठे उड़ाएंगे। आखिरी दिन तक मैं खुश था कि साथ में कोई अपना था। साल बदला, हकीकत बदली, उठ गया, उफ ये सपना था। तो अब क्या होता है कि रात को वो जो बातें हम करते थे, रात को वो जो हम वीडियो कॉल्स करते थे, वो अब काफ़ी याद आती हैं। रात को 2 बजे जब मैं बैठा होता हूँ तो वो एक जो गैप है, वो जो खालीपन है, वो काफ़ी ज़्यादा महसूस होता है। तो एक रात को 2 बजे ही मैं बैठ के लिख रहा था कि 2 बज गए हैं, सो जाते हैं। 2 बज गए हैं, सो जाते हैं, कल उठकर फिर से मिलना है। जो बातें आज अधूरी रह गई उन्हें कल फिर से खिलना है। क्या सुकून था ना उस वक्त में, जब सोते हुए भी एक साथ का एहसास था। वो पल की नायाबगी तो देखो, अकेले होकर भी एक उसका एहसास था। खैर 2 बज गए हैं, सो जाते हैं, अब कौन ही अपने पास है जो रात तक जगाए, जो दिन में उठाए, अब कौन ही इतना खास है। अब भाई क्या बताएं, अब तो बस खामोशियों की ही बातें हैं। खैर 2 बज गए हैं, सो जाते हैं।
आजकल होली के त्यौहार का चल रहा है, सभी के दिमाग पर फतूर है। तो होली पे 4 लाइनें। पहले, जो रंग हो बेशर्त मोहब्बत का तुम्हारे पास, जो रंग हो बेशर्त मोहब्बत का तुम्हारे पास, वफ़ा की आब, आब पानी, वफ़ा की आब पिचकारी पाक जज्बे की, जो रंग हो बेशर्त मोहब्बत का तुम्हारे पास, वफ़ा की आब पिचकारी पाक जज्बे की, लबों पे इश्क के नगमे सजाकर चले आना, लबों पर इश्क के नगमे सजाकर चले आना। मुकद्दस दिन है होली का, हवा है आशिकाना, मुकद्दस दिन है होली का, हवा है आशिकाना, फिजा बहकी रिवायत प्यार की निभा जाना। दिन आए दिन जाएं, दिन आए दिन जाएं, हर दिन मलंग हो जाऊं, जो थोड़ी भांग उल्फत की निगाहों से पिला जाना, जो थोड़ी भांग उल्फत की निगाहों से पिला जाना। न वादे न कस्में, न वादे न कस्में, न इजहारे इश्क ही, न वादे न कस्में, न इजहारे इश्क ही, ये नामुराद दिल तेरी एक झलक की सौगात मांगता है, ये नामुराद दिल तेरी एक झलक की सौगात मांगता है। इसे इल्म ही नहीं, इसे इल्म ही नहीं तेरे रुतबे तेरे रुआब का, इसे इल्म ही नहीं तेरे रुतबे तेरे रुआब का। जुर्रत तो ज़रा देख इसकी, जुर्रत तो ज़रा देख इस नाचीज़ जर्रे की, जुर्रत तो ज़रा देख इस नाचीज़ जर्रे की। सिर ऊंचा उठाकर मुकम्मल पहाड़ मांगता है, सिर ऊंचा उठाकर मुकम्मल पहाड़ मांगता है। हम जिद ना करेंगे तुम आके पास बैठो, हम जिद भी ना करेंगे कि तुम आके पास बैठो। फिदा है तेरे चेहरे की मुस्कान रूहानी पर, जरा सा होंठ हिला दे, जरा सा होंठ हिला दे। शदाई जाम मांगता है, शदाई जाम मांगता है। अगर टाइम है कितना, बस 2 ही लगावांगी। तुम्हें यूं टूट कर चाहना हमारा, तुम्हें यूं टूट कर चाहना हमारा, तुम्हारी बेरुखी और बेदिली तुम्हारी, मतलब वो कंट्रास्ट प्रेजेंट किया। तुम्हें यूं टूट कर चाहना हमारा, तुम्हारी बेरुखी और बेदिली तुम्हारी, तुम पर एक मुश्त लुट जाना हमारा, तुम पर एक मुश्त लुट जाना हमारा। तुम्हारी बेनियाजी संग दिली तुम्हारी, मजबूरी बेबसी लाचारी हमारी, मजबूरी बेबसी लाचारी हमारी। गुरूर लामहदूद, लामहदूद इज इनफाइनाइट लिमिटलेस, गुरूर लामहदूद खामोशी तुम्हारी। कौन ठहराता है तुम्हें कसूरवार, इसके बावजूद कौन ठहराता है तुम्हें कसूरवार। इस बागी दिल पे ही ना था इख्तियार, इस बागी दिल पे ही ना था इख्तियार। तुम्हारी चाहत में हम जलते दिए से, तुम्हारी चाहत में हम जलते दिए से। तूफ़ानी हवा के झोंके सी फितरत तुम्हारी, तूफ़ानी हवा के झोंके सी फितरत तुम्हारी। थैंक यू। शीर्षक है शंपा। चीर सीना आसमां का कौंधती शंपा, चीर सीना आसमां का कौंधती शंपा, तोड़ने को बाहुपाश मचलती शंपा। देख जगती के दुख ताप, जगती संसार पृथ्वी, देख जगती के दुख ताप तड़पती शंपा। जहां दिखे अन्याय पाप तड़पती शंपा, जहां दिखे अन्याय पाप
या मायूसियों का शाप, गिरती ध्वस्त करती हरती हर संताप है शंपा। बड़ी विचित्र नियति है तड़ित की, तड़ित बिजली, बड़ी विचित्र नियति है तड़ित की, बादलों में कड़कड़ाती तो भय का संचार कर जाती। बादलों में कड़कड़ाती तो भय का संचार कर जाती, जो गिरती आसमां से धरा पर टूट कर तो प्रदर्शित क्रोध वह करती। तेज युक्त चमचमाती लहराती वीरांगना की तलवार सी शंपा। तेज युक्त चमचमाती लहराती वीरांगना की तलवार सी शंपा। देख समाज की दुर्दशा दुर्व्यवहार अनुत्तरित प्रश्न बनकर हृदय को हर पल बेधती शंपा। काश काश ये दामिनी बिजली या शंपा मेरे देश की हर नारी में समा जाए। धन्यवाद। काश ये दामिनी बिजली या शंपा मेरे देश की हर नारी में समा जाए। गर कोई हाथ बढ़े उसकी ओर तो भस्मा सुर वो बन आए। भरा हो पंख जिस मन में, पंख बुराई कीचड़, भरा हो पंख जिस मन में उसे रज में मिला डाले। न रहे मौन चुनौती दे खुली रण की, बनकर शक्ति हर बुराई के विरुद्ध वो जूझ जाए। अनाचार कुदृष्टि शोषण के फैले चंगुल से, अनाचार कुदृष्टि शोषण के फैले चंगुल से बनकर वो शंपा छूट जाए। कैसी भी हो विषम परिस्थिति कभी वो टूट ना पाए। कैसी भी हो विषम परिस्थिति कभी वो टूट ना पाए। धन्यवाद। एक सोचा था कुछ और, क्योंकि बाकी टॉपिक्स पे सुनाने वाले लोग हैं, तो एक लिखी थी उठो जागो आगे बढ़ो। आप जानते हैं विवेकानंद, स्वामी विवेकानंद की ये पंक्ति है, और ये वर्ष हम अमृत महोत्सव के रूप में मना रहे हैं, तो कुछ युवाओं को देश की समस्याओं और फिर युवाओं को समर्पित ये कविता है। उठो जागो आगे बढ़ो। विवेकानंद के सपनों का भारत बनना अब भी बाकी है। विवेकानंद के सपनों का भारत बनना अब भी बाकी है। विभिन्न जातियों धर्मों का एक सूत्र में बंधना अब भी बाकी है। घृणा छोड़ प्रेम से सबको अपनाना अब भी बाकी है। गिरते नैतिक मूल्यों संस्कृति को बचाना अब भी बाकी है। देश के युवा एकजुट हो बन जाएं, देश के युवा एकजुट हो बन जाएं, देश की शक्ति ये जज्बा अब भी बाकी है। दूसरों के दोष भूल खुद के दोष सुधारना अब भी बाकी है। सामाजिक कुरीतियों का उन्मूलन अब भी बाकी है। छोड़ सत्ता का मोह, देश हित निस्वार्थ सेवा भाव अब भी बाकी है। नारों की भाषा छोड़ बढ़ना उन्नति की ओर अब भी बाकी है। इस बाकी को पूर्ण करना अभी तक बाकी है। इस बाकी को पूर्ण करना अभी तक बाकी है। युवा ही ला सकते समाज में क्रांति है। युवा ही ला सकते समाज में क्रांति है। मिटा सके कोई आन देश की यह भ्रांति है। देश के युवाओं, देश के युवाओं उठो जागो आगे बढ़ो। देश के युवाओं उठो जागो आगे बढ़ो। यदि नशा ही करना है तो देश प्रेम का करो। यदि नशा ही करना है तो देश प्रेम का करो। धन्यवाद। यदि मरना ही है तो देश हित बलिदान दो। कितने सुइसाइड्स हो रहे हैं। यदि मरना ही है तो देश हित बलिदान दो। जन्म लिया इस धरती पर तो सदकर्म करो। देश की सुरक्षा प्रगति सुधार का धर्म वरो। अपनी संस्कृति संस्कार अपनाने में ना शर्म करो।
चलना ही है, चलना ही है तो विवेकानंद, दयानंद, भगत सिंह की राह पर चलो। ईमानदार, कर्मठ, संघर्षशील और साहसी बनो। तुम्हारा कर्म संकल्प ही आजादी का अमृत महोत्सव होगा। तुम्हारा कर्म संकल्प ही आजादी का अमृत महोत्सव होगा। देश की सुबह, शाम, रात का विश्व में सुंदर प्रदर्शन होगा। हकीकत में सबका आदर्श हमारा प्यारा भारत वर्ष होगा। हकीकत में सबका आदर्श हमारा प्यारा भारत वर्ष होगा। और समय नहीं लूंगी, बस एक लास्ट शेर के साथ ख़त्म करती हूँ। कहते हैं खुदा ने दिया है क्या, आज सुबह ही लिखा। कहते हैं खुदा ने दिया है क्या, सोच के देख कि तूने किया है क्या। आपका नाम कुछ शेर, कुछ ख्याल करता हूँ कि पहले देखिएगा कि हर टूटे हुए आशिक की तरह मेरी भी यही कहानी है। टूटे हुए आशिक की बात चल रही है, शुरू कर दिया जाए कि टूटे हुए आशिक की तरह मेरी भी यही कहानी है। मैं बना रहा मजनू और लैला किसी और की दीवानी है। शुक्रिया। तो पहले आप तक पहुँचना चाहूँगा, उसके बाद कुछ शायरी। ऐसे कुछ और छोटे छोटे ख्याल देखिए कि कुर्ते पे सिलवटें रहती हैं, कुर्ते पे सिलवटें रहती हैं, जेब में रुमाल नहीं है। जहाँ ले चलते हो ले चलो, ज़ुबान पे सवाल नहीं है। शुक्रिया। तो ऐसा है कि कुर्ते पे सिलवटें रहती हैं, जेब में रुमाल नहीं है। जहाँ ले चलते हो ले चलो, ज़ुबान पे सवाल नहीं है। दाढ़ी बिखरी रहती है, सर पर बाल नहीं है। दाढ़ी बिखरी रहती है, सर पर बाल नहीं है। बेहाल है मेरी ज़िंदगी पर मलाल नहीं है। शुक्रिया। ऐसे कुछ और ख्याल आपके नाम करता हूँ कि देख, अभी कुछ दिन पहले मेरा फ़ोन खो गया, तो सारा नया जो शायरी वाई थे सब खो गई। तो जो जहन में है आपके नाम करता हूँ मैं कि कुछ पुराने ख्याल ऐसे हैं कि साथ गुजारने को ज़माना है तो बताओ, साथ गुजारने को ज़माना है तो बताओ। चंद लम्हे उधार लेकर मेरा गुजारा नहीं। इश्क एक और बार फिर होगा मुझसे, इश्क एक और बार फिर होगा मुझसे। एक और बार ही होगा फिर दोबारा नहीं। शुक्रिया। ऐसे कुछ छोटे छोटे ख्याल आपके नाम और पूरी पूरी गज़ल किसी और दिन सुनाऊंगा आपको मैं। तो देखिए, चाँद की बात कर रहे थे हम, एक दो ख्याल ऐसे भी हैं कि एक नहीं है, एक नहीं है बहुत सारे हैं। मेरे महबूब चाँद नहीं हैं तारे हैं। शुक्रिया। ऐसे ही छोटे छोटे ख्याल और आपके नाम ऐसे हैं कि हम बात, आपने बहुत सुंदर कविताएं पढ़ी, आपके छंदे बहुत खूबसूरत थी। ऐसा कुछ ख्याल पुराना याद आया मुझे। ये दिल्ली की उस वक्त की बात जब तुम्हारे रॉइड्स चल रहे थे, कैब CR तो तुम्हारा NCR का जो सीन चल रहा था। तो हर सुबह अखबार के जैसे यहाँ होता एक नया कलेश। हिंदू मुस्लिम के चक्कर में देखो बढ़ गया मेरा देश। कहीं हो रहे दंगे हैं, कहीं पर चक्का जाम है। नेतागिरी के चक्कर में देखो यहाँ कत्ले आम है। दो प्याली चाय के ऊपर कैसे सुलझे अब कलेश। बेमतलब से मसलों पर देखो सुलग गया मेरा देश, देखो सुलग गया मेरा देश। शुक्रिया। छोटे छोटे ख्याल आप कुछ याद जो भी आए देखिएगा, आपके नाम करता हूँ कि सपनों की बात चल रही थी, ख्वाबों की बात चल रही थी। तो ऐसे कुछ ख्याल हमारे भी हैं कि रातों को नींद आ जाए तो सो जाऊँ मैं। अब तो ख्वाब देखना मेरा पसंदीदा ख्वाब है। शुक्रिया। कि रातों को नींद आ जाए तो सो जाऊँ मैं। अब तो ख्वाब देखना मेरा पसंदीदा ख्वाब है। यूं ही कह देते हैं लोग कि चीज़ ये ख़राब है। यूं ही कह देते हैं लोग कि चीज़ ये ख़राब है, पर नहीं, ख़राब तो सिर्फ चीज़ तू है, ये कमबख्त तो सिर्फ शराब है।
शुक्रिया। कि ऐसे छोटे छोटे ख्याल और के ऐसे कुछ ख्याल देखिए कि मैं ट्रैवल करता हूँ, आई एम ए नोमैड, कोई ठिकाना नहीं है मेरा। तो वैसे आपको मैंने अपना नाम मस्खरा बताया, तो जनरली लोगों का नाम नहीं बताता हूँ मैं। तो इसका छोटे छोटे ख्याल कुछ ऐसे हैं कि मत पूछो मुझसे तुम नाम मेरा, मत पूछो मुझसे तुम काम मेरा, मैं सफ़र का हूँ बंजारा, नहीं है कोई मौकाम मेरा। चाहे मुझको कह लो पागल, मजाक उड़ा लो सरेआम मेरा, पर ना जाने कब आखिरी हो जाए तुम सबके नाम ये कलाम मेरा। शुक्रिया। छोटे छोटे ख्याल और कुछ याद करता हूँ जो आपको सुनाए जा सकें कि देखिए ऐसे ख्याल हैं। पंजाब में हूँ, अमृतसर में हूँ मैं, आई एम फ्रॉम अमृतसर इटसेल्फ, बट आई हैव लिव्ड हियर इन 15-16 years now, so I do not write a lot in Punjabi, but I have couple of couplets there कि ਉੱਚੀਆਂ ਉੱਚੀਆਂ ਇਮਾਰਤਾਂ ਪਿੱਛੇ ਟੁੱਟਦਾ ਹੋਇਆ ਤਾਰਾ ਕਦੋਂ ਹੀ ਵਿਖਦਾ ਹੈ। I've lived in Delhi NCR for a very long time. I've been in Bombay. I've seen skyscrapers everywhere around. So ਉੱਚੀਆਂ ਉੱਚੀਆਂ ਇਮਾਰਤਾਂ ਪਿੱਛੇ ਟੁੱਟਦਾ ਹੋਇਆ ਤਾਰਾ ਕਦੋਂ ਹੀ ਵਿਖਦਾ ਹੈ। इश्क विच टुटिया शायर कहते ने सियाने चंगा ही लिखदा है। शुक्रिया। ऐसा कुछ ख्याल याद आए थे अभी मुझे। हाँ, बॉम्बे था मैं पिछले नवंबर दिसंबर में, तो कुछ ख्याल वहाँ पे निकले ऐसे, अधूरे हैं अभी, अब बकेंगे और। पर आप देखिए कि भटकता रहा शहरों में बंजारों की तरह, करता रहा मैं शायरी मयारों के बिना, वो मुकम्मल नहीं है जिसकी मुझे तलाश, मैं खोजता रहा जवाब सवालों के बिना। ऐसा एक आखिरी ख्याल और फिर अपनी जगह लेता हूँ मैं। तो ये बहुत पुराना ख्याल है, जब मैं कुछ 9वीं 10वीं में था शायद, उस वक्त का है कि इट्स फॉर ऑल दी ओपन स्टैंड अप कॉमेडीज इन द हाउस, पीपल हु मेक एवरीबडी लाफ, बट द सैडनेस, द सोरो इनसाइड, इट लिंगर्स ऑन फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम, राइट। So it's for all the stand-up comedians in the house. Kudos to everyone here. कि जे वेखना होवे तमाशा ते मैनू वेख लवो, जे वेखना होवे तमाशा ते मैनू वेख लवो, कुछ ते मनोरंजन हो जावेगा, दूजियां नू हसाउन वाले भी रोंदे ने कल्ले बह के, मैनू वेख के एतबार हो जावेगा। जो टाइटल है मेरी पोयम का वो है तुम एक बार लड़का बन के तो देखो। मैं चाहूँगा जो लेडीज़ यहाँ पे गर्ल्स बैठी हैं वो प्लीज़ इसको ध्यान से थोड़ा सुनिए कि लाड प्यार से ज़्यादा जिम्मेदारियों का पाठ पढ़ाया जाता है, लाड प्यार से ज़्यादा जिम्मेदारियों का पाठ पढ़ाया जाता है, बहन की शादी करनी है तुझे बचपन से ही यही सिखाया जाता है। शुक्रिया। कि लाड प्यार से ज़्यादा जिम्मेदारियों का पाठ पढ़ाया जाता है, बहन की शादी करनी है तुझे बचपन से ही यही सिखाया जाता है। अपने रोने को कैसे करना है काबू, इसका भी पाठ पढ़ाया जाता है, अपने रोने को कैसे करना है काबू, इसका भी पाठ पढ़ाया जाता है। लड़का है तू इसीलिए तुझे ही जिम्मेदारी निभाना सिखाया जाता है। शुक्रिया। इन जिम्मेदारियों से तुम खुद की खुशियां कुर्बान करके तो देखो, तुम एक बार लड़का बनकर तो देखो। तुम लड़के हो कभी किसी बात पर रोना मत, तुम लड़के हो कभी किसी बात पर रोना मत, चाहे गम कितने भी आए जिंदगी में तुम इन पलकों को कभी भिगोना मत। दिल टूटे या बदन, दिल टूटे या बदन, तुम्हें हर घाव को छुपाना पड़ेगा, तुम लड़के हो इसीलिए तुम्हें गम में भी मुस्कुराना पड़ेगा। शुक्रिया। अपने गम के आंसुओं को इन आंखों में कैद करके तो देखो, तुम एक बार लड़का बन के तो देखो। अपनी जवानी की तरफ तेरा पहला कदम तुझे आत्मनिर्भर बनाएगा, अपनी जवानी की तरफ बढ़ाया तेरा पहला कदम तुझे आत्मनिर्भर बनाएगा। कमाने और अपने खर्चे खुद उठाने का पाठ भी तुझे पढ़ाया जाएगा। लोगों के तानों से मन भर जाए, लोगों के तानों से अगर मन भर जाए तो अपनों की बातें ही अंगार बन जलाएंगी। यही सब कठिनाइयां हैं जो तुझे लड़का बनाएंगी। शुक्रिया। चाहे तू डॉक्टर बन या इंजीनियर बन, चाहे तू डॉक्टर बन या इंजीनियर बन या फिर कोई व्यापार कर, बस 26 का होने से पहले अपने करियर को साकार कर। फिर उसके बाद तुझे एक नई जिंदगी की ओर कदम बढ़ाना पड़ेगा,
फिर उसके बाद तुझे एक नई जिंदगी की ओर कदम बढ़ाना पड़ेगा। तू लड़का है इसीलिए तुझे अपने गमों को छुपाकर मुस्कुराना पड़ेगा। बीवी जॉब करेगी या हाउसवाइफ बनेगी ये उसका अपना फैसला है। बीवी जॉब करेगी या हाउसवाइफ बनेगी ये उसका अपना फैसला है, मगर तुझे तो हर हाल में अपना घर चलाना है। तू लड़का है, तू लड़का है, इसीलिए तुझे खुद के पैरों पर खड़ा होकर अपने परिवार का पेट पालने के लिए कमाना है। तुझे कमाना है, घर चलाना है, तुझे कमाना है, घर चलाना है, अपनों की ख्वाहिशों को पूरा करवाना है। तू लड़का है, तू लड़का है, इसीलिए तुझे पूरे परिवार का बोझ भी उठाना है। तू रो नहीं सकता, तू लड़का है, अपने इमोशंस पर काबू रख, तुझे घर चलाना है। तू रो नहीं सकता, तू लड़का है, अपने इमोशंस पर काबू रख, तुझे घर चलाना है। तू लड़का है इसीलिए तुझे रोते रोते भी सबको हंसकर दिखाना है। शुक्रिया, शुक्रिया। इन सब रिश्तों को निभाने में तुम खुद का वजूद खोकर तो देखो, तुम एक बार लड़का बनकर तो देखो। शुक्रिया। अब जो यहाँ पे मुझे कुछ मैरिड वुमेन मोस्टली दिख रहे हैं, तो अगर कोई मैन भी बैठे हैं तो वो रिलेट कर पाएंगे इस चीज़ से कि आफ्टर मैरिज कुछ सिचुएशंस ऐसी होती हैं, मतलब लोग बोलते हैं, बात करते हैं कि लड़की अपना घर छोड़ के आती है, वो बहुत एडजस्ट करती है, लेकिन एक लड़का कितना एडजस्ट करता है इसके बारे में कभी कोई कुछ बोलता नहीं है। तो मैं कुछ सिनेरियोज यहाँ पे डिस्कस करना चाहूँगा कि आफ्टर मैरिज एक तरफ लड़की की माँ है जिन्होंने उसको पाल के बहुत बड़ा किया है, पूरा उनका फ्यूचर करियर सब चीज़ बनाई है, एंड एक तरफ उसकी बीवी है। तो वो दोनों के बीच में बैलेंस कैसे करता है जब आपस में उनकी बनती नहीं है। तो वो चीज़ के बारे में, और ये बोलने से पहले मैं क्लैरिफाई करना चाहता हूँ कि मैं अनमैरिड हूँ। यहाँ पे लोगों को बहुत इस चीज़ का भलेखा पड़ सकता है कि ये मैरिड है, आई एम ओनली 24। तो कभी माँ के तानों से बीवी का दिल दुखता है, कभी माँ के तानों से बीवी का दिल दुखता है, तो कभी बीवी के कारनामों से माँ का कलेजा फटता है। कभी माँ की भीगी आंखें दर्द का एहसास करवाती हैं, तो कभी बीवी की मायूसी भी दुख दे जाती है। इन दोनों को साथ रखते रखते वो खुद को भूल जाता है, इन दोनों को साथ रखते रखते वो खुद को भूल जाता है, वो अपनी परेशानियां बुला देता है जनाब, इसीलिए वो लड़का कहलाता है। शुक्रिया। एक की सुनता है तो दूसरी नाराज हो जाती है, एक की सुनता है तो दूसरी नाराज हो जाती है, यही फिक्र उसे बस रह रह कर सताती है। तुम एक बार खुद की ख्वाहिशों को बुलाकर तो देखो, तुम एक बार लड़का बनकर तो देखो। अब एक सिनेरियो है कि उसके घर में भी एक बेटा है और एक तरफ उसके फादर हैं, जिनके बीच में ऑलमोस्ट 2 जनरेशन का गैप है। तो ऑब्वियसली बात है, जो यंग जनरेशन है वो ये चीज़ बिल्कुल टॉलरेट नहीं करती है आज के टाइम में कि बार बार हर चीज़ में टोका टाकी की जाए या मतलब हर चीज़ में इंटरफेयर किया जाए। उनको होता है कि यार एटलीस्ट हमें थोड़ा खुला छोड़ो, इंडिपेंडेंस दो, और हम लोगों को एक मतलब हम जो करना चाहते हैं हमें वो ही करने दो। तो उसके ऊपर कुछ लिखने की कोशिश की है छोटी सी, कि कभी बेटे की ख्वाहिश पूरी करते करते बाप पीछे छूट जाता है, कभी बेटे की ख्वाहिश पूरी करते करते बाप पीछे छूट जाता है, तो कभी बाप और बेटे की उम्र का फर्क भी उसे नजर आता है। आज बाप है हॉस्पिटल में, आज बाप है हॉस्पिटल में, मगर बेटे को उसे पढ़ाना भी पड़ेगा। एक बाप का फर्ज निभाते निभाते अपने बाप के कंधे का बोझ भी उसे उठाना ही पड़ेगा। लड़कों का जीवन ही सरल है, लड़कों का जीवन ही सरल है, इस बात को जहन से एक बार फेंक कर तो देखो, तुम एक बार लड़का बनकर तो देखो, तुम एक बार लड़का बनकर तो देखो। और अपना कंक्लूड मैंने राइटअप इसका एंड इस तरह किया है कि तेरी गाथा से ही तर्क निकला है, तेरी गाथा से ही तर्क निकला है, तू मर्द है तुझे अपने आंसू और ख्वाहिशें छुपाना पड़ेगा, तू मर्द है तुझे अपने आंसू और ख्वाहिशें छुपाना पड़ेगा, तू कृष्ण है तुझे राधा संग प्रेम को छोड़ रुक्मिणी का हाथ थामे 7 फेरे ले जाना पड़ेगा। शुक्रिया। तू राम है जो चाहकर भी सीता को अपना नहीं पाएगा, तू राम है तो चाहकर भी सीता को अपना नहीं पाएगा, तू श्रवण है जो जल देने से पहले ही दम तोड़ जाएगा। शुक्रिया, शुक्रिया। तू है कुमार लक्ष्मण, तू है कुमार लक्ष्मण जिसे अपने भाई का हर कदम पर साथ निभाना पड़ेगा, तू है गंगा पुत्र भीष्म जिसे अपने पिता के लिए आजीवन कंवारा रह जाना पड़ेगा। शुक्रिया। तू है कुमार लव, तू है कुमार लव जो सीता मां पर लगा कलंक भी मिटाएगा, तू अपनी खुशियों को कुर्बान कर अपने परिवार को लाखों खुशियां दे जाएगा। लोग पूछेंगे तू कैसा है, लोग पूछेंगे तू कैसा है, अच्छा हो कहकर तुम्हें उसके सामने मुस्कुराना पड़ेगा, तू लड़का है,
तू लड़का है इसीलिए तुझे गम में भी मुस्कुराना पड़ेगा। तुम अपनी इच्छाओं पे, गौर से सुनिएगा, कि तुम अपनी इच्छाओं पे घर की ज़रूरतों का चोला पहन कर तो देखो, तुम एक बार लड़का बनकर तो देखो, तुम एक बार लड़का बनकर तो देखो। थैंक यू एवरीवन।